हॅलो किड्स नमस्कार वेलकम टू लर्न मराठी लँग्वेज नमस्कार मुलांनो आज आपण शिकणार आहोत सगळ्यात सोपा विषय क्रियापद क्रियापद मीन्स ऍक्शन वर्ड्स वर्ब्स तर चला सुरू करूया क्रियापद वर्ब्स वाक्याचा अर्थ पूर्ण करणाऱ्या क्रियावाचक शब्दाला क्रियापद म्हणतात इन शॉर्ट क्रिया मीन्स एक्शन कोई क्रिया कर रहे हो आप कोई एक्शन कर रहे हो तो सेंटेंस का मीनिंग कंप्लीट करने वाले एक्शन वर्ड को क्रियापद बोलते हैं वाक्याचा अर्थ पूर्ण करना हैं, सेंटेंस का मीनिंग कंप्लीट करने वाले एक्शन वर्ड को क्रियापद कहते हैं क्रियापद हा वाक्यातील असा शब्द असतो की जर क्रियापद नसतं तर वाक्याचा अर्थ पूर्ण लागला नसता इस सेंटेंस में हम बाद में आते हैं पहिले हम देखते हैं हैग्झाम्पल्स ऑफ क्रियापद दॅट इज राम पेरू खातो ही कुठली क्रिया चालू आहे खाण्याची गाय दूध देते कुठली क्रिया चालू आहे देण्याची मी प्रार्थना करतो कुठली क्रिया चालू आहे करण्याची नेमी खरे बोलावे कुठली क्रिया चालू है बोलने ओके। ना वी विल कम बैक टू दैट सेंटेंस अगेन क्रियापद हा असा शब्द असतो की जर क्रियापद वाक्याचा अर्थ पूर्ण इसका मतलब ये है कि अगर ये वर्ब नहीं होते एक्शन वर्ड्स नहीं होते तो मी पूरे सेंटेंस का मीनिंग ही नहीं कंप्लीट होता फॉर एग्जाम्पल नीता छान और बस मैंने छोड़ दिया तो नीता छान दिसते नाचते खाते रडते, गाते। तो ये सारे क्रिया पदों से ही नीता छान गाते ये मीनिंगफुल सेंटेंस तैयार होता है नेक्स्ट है मी शाड़ेत सो so शाड़ेत क्या है क्या कर रहे हो खा रहे हो जा रहे हो खेल रहे हो तो मी शाड़ेत कबड्डी खेलतो। सो तो इज अ क्रियापद और वो क्रियापद यूज करने के वजह से वो मी शाड़ेत कबड्डी खे ये पूरा सेंटेंस मीनिंगफुल हो गया नाउ वी विल सॉल्व फ्यू एक्सरसाइजेस खाली वाक्याल क्रियापदे ओखा आमचा कड़े एक कुतरा होता अब अगर इसमें आमचा कड़े एक कुतरा और कुछ आगे होता ही नहीं कुछ बोल बो, कुछ वर्ड ही नहीं होता तो ये मीनिंगफुल होता क्या सेंटेंस नहीं हाँ अर्थ लगला नाम कड़े एक कुत्रा होता मीन्स ये पास टेंस में है हमारे पास एक कुत्ता था हो तो होता इज अ क्रियापद ससे अंगना धावत आले सो धावत आले इज अ क्रियापद सैनिक सीमेवर वड़ता लड़ता, लड़ता इज अ क्रियापद शेतात घाम गाळतो घाम सो गो इज संध्याकाळी मैदानावर खेळायला जातात सो क्रियापद। खालील वाक्यातील क्रियापदाना अधोरेखित करा अंडरलाइन करने के लिए कहा है पर आप सिर्फ इसमें से ढूंढी क्रियापद ढूंढिए और कमेंट में जरूर लिखिए। बहुत इजी है ये खालील वाक्यात कंसातील योग्य क्रियापदे घालून वाक्य पूर्ण करा सुट्टी संपून मी परत मुंबईस शिकावयास डैश अब ब्रैकेट में दी है जातो गेलो आलो तो आप कौन सा वर्ब यहाँ पे यूज करेंगे सुट्टी संपून मी परत मुंबईस शिकावयास आलो नहीं? माझे काका मला रुपया दोन रुपये खाऊला म्हणून देऊन डॅश अप यायचे द्यायचे जायचे सो माझे काका मला रुपया दोन रुपया खाऊला म्हणून देऊन जायचे माझ्या बहिणीस पेटीत काहीतरी डॅश सापडले शोधले मिळाले सापडले आजीने ही मा, आजी ने ही मजा पाठी वरुण माए ने हाथ डैश फिरला फिरवला ठेवला तो इसमें से कौन सा आएगा आजी ने ही मजा पाठी वरुण माए ने हाथ फिरवला अगर सेंटेंस ऐसे होता आजी ने ही मजा पाठी वाए ने हाथ ठेवला पाठी वाथला वर, ठेवला वरुण माए ने हाथ फिरवला ओके मी सांगितलेली गोष्ट ऐकून वर्गातील सर्व विद्यार्थ्यांना गहीवर डॅश गहीवर मींस उनको बहुत इमोशंस उनके आ गए बाहर तो झाला आले आला तो गहीवर आले